तोतापुरी की जोड़ी है, एक 2 दांत पे है, एक अदंत में है। ये जो बच्चा देख रहे हो ये अदंत में है। ये 45 से 50 किलो बॉडी वेट पे है, 45 से 50 किलो बॉडी वेट पे। बहुत प्यारा बच्चा है। ये बच्चा अदंत में है। और ये जो पीछे दूसरा जो है ये 2 दांत पे है। इसका एवरेज वेट समझो 50 से 55 किलो रहेगा। ये 2 दांती बकरा है। 2 दांती बकरा 50 से 55 किलो बॉडी वेट है। ये अदंत में है, 45 to 50 बॉडी वेट है। ये जोड़ी है।